ये तो एकदम शिबुया क्रॉसिंग वाइब्स है गाइस। ये होता है दही। माय गॉड, लगेज छोड़ के ये देखो क्या मिला। शेरिन हॉरिजॉन्टल में मेरे को सारी ड्रेप करवा दे प्लीज। अजी के पैर में बाल। राज उधर ही रह गया है गाइस। बच्चे लोग के साथ आई हूँ, बच्चे लोग। पंडाल इज देयर। व्हाट अ क्रेजी ऑप्टिकल इल्यूजन। मेरे को भूख लगी है, फोटोग्राफ ब्लॉगर मैं हूँ, बट खाना फैशन। Welcome back to my channel. Welcome back to another episode of Travel with Sar, where you and I, we travel together. We are going to Kolkata for Durga Puja. This is going to be my first time in Kolkata during Durga Puja. And I've always heard that this experience is unlike any other. I've always wanted to experience this, but I've been afraid of the crowds. But today I've got Reet with me and we are going together. I'm very, very, very excited for this because Amit ko bilkul bhi idea nahi hai. If y'all don't already know, Amit is my photographer turned very, very good friend turned Rakhi brother. He always goes to Kolkata during Durga Puja because that's his hometown and वो हमेशा मुझे बोलता था कि you have to come, you have to experience it. But somehow I have never gone. अभी ये बार भी Amit has gone. He has no idea. दुर्गाष्टमी कल खत्म हो गई है and he still has no idea कि कल हमने impulsively book किया है हमारी flight tickets to go today this morning. Very excited. हम airport जाने के बाद Amit को call करेंगे और बोलेंगे कि हम मुंबई से निकल रहे हैं और हम कोलकाता की flight ले रहे हैं. I'm so excited to see his reaction. But अभी Uber uncle नीचे आ गए, so let's go and let's pick Reet. अभी लास्ट मिनट फ्लाइट करो ना तो फिर सीट साथ में नहीं मिलती है। लो अपना बोर्डिंग पास, अपने रास्ते में अपने रास्ते। क्या है, मेरी 19 भी है, 18 भी, आगे पीछे तो मिल गए। नो विंडो एंड नो साथ में सीट। अच्छा है, तुमको छुटकारा मिल रहा है। यस यस, वैसे भी तुम बहुत हैरान करते हो मेरे को फ्लाइट में। हम नॉर्मल टाइम पे पहुंच गए 2 घंटा पहले बिफोर चेक इन। वी आर फिलिंग वाटर बॉटल्स फ्रॉम द ड्रिंकिंग वाटर टैप ओवर हियर एंड साथ में सीट नहीं मिली बिकॉज वी बुक लाइक लिटरली यस्टरडे नाइट। तो ऑफकोर्स आज सुबह की फ्लाइट में पूरी की पूरी फ्लाइट बुकड आउट है, सिर्फ मिडिल सीट्स अवेलेबल है फुल फ्लाइट में। सो वी गॉट आगे पीछे मिडिल सीट्स। Okay, it's time for the big surprise reaction. We are calling Amit abhi because agar hum Kolkata jaake call kiye and he is not there to come pick us up at the airport, to thoda gadbad ho jayega because we don't know where Amit stays in Kolkata. He even knows he stays in his house is 20-30 minutes something away from the airport, so it's not very far. So he can actually come to pick us. Humne hotel bhi nahi book kiye guys, that's how impulsive. We don't have a place to stay also. Less than 24 hours में सब हुआ है। Yeah, less than 24 hours हुआ है। Plan activate होके भी। You know, always I was just thinking like I used to always think कि मुझे हमेशा अहमदाबाद जाके और नवरात्रि की shopping करनी है and कोलकाता में दुर्गा पूजा attend करना है। Like these were like my, you know, मुझे festivals इतने पसंद है, these were my mandates that ये तो करना ही है। Like how people want to experience Ganesh Chaturthi in Bombay, but वो तो मैं रहती उधर तो मुझे। Anyways, I hope Amit has booked ना। अभी बोलेगा बोल भाई। पहले मैं सिर्फ अपने आप को दिखाती हूँ, ठीक है? He's not answering. I think he's sleeping because he was awake. I told you कि पहले करते हैं। He was awake till very late. Reet was like कल रात को flight book करते समय ही बता दे उसको। अरे उसने surprise किया है फिर। कोलकाता जाके surprise। उसका address पता होता ना तो हम उसके घर ही पहुंच जाते। Call failed. Now we'll call him from Kolkata airport. Oh, he's calling back. He's calling back. Wait, wait, wait. हेलो ब्रो, क्या उठा नहीं है? उठ के फिर सोने जा रहा हूँ। उठ के सोने जा रहा है? सो मत अभी वापस। ना ना, अभी निकलना है तो पैर खुद सो जाओ। मत सो, हम लोग कोलकाता आ रहे हैं। 12:30। फ्लाइट कितने बजे का है? हम लोग ऑलरेडी एयरपोर्ट पे हैं। बॉम्बे एयरपोर्ट पे? यस। स्टिल इन स्लीप। कहाँ पे होटल बुक किया कुछ? नहीं। क्या प्लान है, कहाँ पे क्या करना है? तू बता। तू हमसे क्या पूछ रहा है? कितना बेशरम इंसान है तू। क्या प्लान है, किधर क्या करना है? कितना बेशरम है तू अमित। प्रोसेस ही नहीं हो रहा है उसको। तू अब भी उठा है ना? नहीं, मैं उठा था आधे घंटे पहले। मेरे को लगा तू डबल टेक वाला, बहुत बकवास रिएक्शन दिया है तू। आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा होगा कितनी इम्पल्सिव बुकिंग है। अभी हम बुक कर रहे हैं एयरपोर्ट पे बैठे बैठे, हमारा स्टे बुक कर रहे हैं। दैट्स हाउ इम्पल्सिव दिस ट्रिप इज। रीत हैज गॉट डोसा
Pepsi. Where is the medu vada? Achha. It's a meal. It's a South Indian meal. Chalo. Wo bola Hyatt Regency Baliganj karne because ITC and JW were the other options and they are in South Kolkata, so that's very far. So Hyatt Regency? Done. Baliganj wala. Hyatt Centric, not Regency. Hyatt Centric Baliganj. Booking just got confirmed. We are finally going. Ab sari bookings ho gayi. Ab hum ja sakte hain Kolkata. And now Amit knows. I'm very intrigued to know when you'll come to the airport. Ab log kya khate ho? जब मैं इंटरनेशनल जाती हूँ तब मैं वांगो से खाती हूँ, विच इज द इंडियन थिंगी वो योर फूड कोर्ट में. या KFC इज माई गो टू. वांगो इज यूजुअली फॉर शिवराजपुरी एंड डोसा व्हेन आई एम गोइंग टू बी अब्रॉड फॉर मेनी डेज एंड आई एम नॉट गोना गेट इट. ए फ्यू मोमेंट्स लेटर. ये जो बहुत मिनिमल किस्मत वाले दिन होते हैं ना, जब बिल्कुल भी सिक्योरिटी में क्यू नहीं है, व्हाट अ प्लेजेंट साइट इट इज. यू नेवर नो विद मुंबई एयरपोर्ट सिक्योरिटी. इट्स ऑर्गेनाइज नो डाउट बट इट्स ऑलवेज क्रैम्प्ड फुल. बट आज कम लोग हैं ट्रैवल करते हुए. Officially the last people to be entering the flight. We were too busy taking selfies because light बहुत अच्छी थी. We say I mean me and Reet was a prop. मैं अकेली ले सकती थी but तुम background में आ रहे थे. तुम हट जाते थे तो better रहता. देखो last मतलब हिले तो बिल्कुल नहीं है ना, तो मेरी selfie आ सकती थी. अभी वापस चलते हैं, मेरी selfie बची है. ये पूरा अपना ही है ना, हम लोग थोड़े अपने बिना निकलेंगे. अपना ही है. रिक्वेस्ट करने से बाजू में सीट भी मिल गई और दो लंबे लोगों को लंबा एक्स्ट्रा लेग रूम वाला सीट भी मिल गया. अमित आ रहा है हमको पिकअप करने के लिए. मैंने उसको मिष्टी दो इलाने बोला है. I so forget sometimes how overpriced coffee is when you just go to buy a regular coffee like this, not even branded at a airport. It's 370 rupees. मुझे इतनी नींद आ रही थी तो आई वाज लाइक चल ले लेते कॉफी. देन व्हेन आई वेंट टू पे आई वाज लाइक 370 rupees. इट्स अ लॉट. ऑलमोस्ट 400 में तो क्या इम्पल्स का जा रहा था. Reed was waiting for the luggage. Can you guess how much this is for? 200. Guess a little above. Maybe 2 times the price. What? Yeah. For this. What is this? A coffee mocha latte. That's what like I was like, what? Like I literally took a double take and that's the I took a bill also to like verify. For this coffee. It's machine coffee. Machine coffee, yes. That's odd. Imagine. We crib about Bombay being mango. And we crib about people crib about a full jar of impulse being 400 rupees. Like full jar. Mehngai bahut badh gayi hai guys, samjho. My team doesn't know that I have come to Kolkata. I send them this ke airport pe 400 rupees ye machine coffee mil rahi hai and they were like, which airport are you at? And now they think I'm going international. And I'm like Kolkata and they were like, oh my god. Not even nice coffee. I want to cry. बहुत महंगा हो गया है सब कुछ. मुंबई महंगा नहीं है. Everything is expensive. There was a time जब 20 रुपए की आती थी मशीन वाली coffee on top of that they'll sprinkle that cocoa powder. मशीन का. और as soon as you had it, तुम्हारा जीप जलता था. इसमें भी जला मेरा जीप. नहीं, मुझे नहीं जलानी होती. दिखने रहे हैं. तो वो देखो. कौन है तू? ऐसे मिल रहे हो तुम लोग थ्रू द दिस. राज का है. राज स्कूटी लेके खड़ा है. चलो लेट्स गो. वी आर इन कोलकाता. वी मेट अमित. ही वाज रिकॉर्डिंग अस. वी वर रिकॉर्डिंग. मैं सोचा प्लान कैसे बनाऊं. चलो लौंडा को तो बाइक पे खड़ा करके आऊं. काय काय राज मेरे को जीप मिल रहा. आया तेरा भाई. लगेज छोड़ के ये देखो क्या मिला.
अबे अपन बैग छोड़ बैग्स तो भूल ही गया अभी, अगर चोरी हुआ ना तो मेरे पे नहीं है, मेरे लिए मेमोरी ज्यादा वैल्यू है। तू बोला था ना मिस्टी दही खाने आने दे देगा, लेके आया, वेरी गुड। अरे ले लिया, उसमें ही ले लिया। अबे रुको, तुम लोग, मैं बोल रहा हूँ मेरे को वीडियो लेने का, वापस आओ। येलो टैक्सी, आई सॉ माय येलो टैक्सी। We have reached Kolkata after years. I am coming back. इतने साल पहले आई थी and now I feel like I'm with my boys. अब ऐसा लग रहा है ना कि मैं छुट्टी पे आई हूँ। अरे मैं कुछ बोलूँ? क्यों? दही नहीं खा सकता ना, एलर्जिक है। मिर्ची दही ला, चम्मच नहीं ला। मशीन वाली कॉफी के लिए कितना पैसा होगा? तू बोल, मशीन वाली कॉफी से लेकर आओ। रुक तू, पहले मैं बोल, 100 मशीन वाली ना, जो वेंडिंग मशीन वाली 100 होना चाहिए, 400 बॉल इन की। एटा हाशो गॉड। और फिर लोग बोलते हैं इससे खा लेना, मुंबई महंगा नहीं, कलकत्ता सस्ता है, बट एयरपोर्ट महंगा है। ये चम्मच है, तुम ना सच्ची में इससे खा सकते हो? गाइस, बोर्डिंग पास कहाँ कहाँ क्या क्या हाथों से टच किया, मैं होटल जाके खाती हूँ। चम्मच लेके आओ, ये वाला चम्मच दो। उससे अच्छा मैं जबान से नहीं खा लूं, बोर्डिंग पास से खाऊं। हम जाएंगे द प्लान, क्योंकि 5:36 बजे जो ट्रैफिक होने वाला है, ट्रैफिक नहीं, जो लाइन होने वाला है ना पंडा, उसमें डन भैया दो देना, दो क्या चम्मच। रीत एंड अमित ओनली टॉक इन मूवी डायलॉग। अरे अरे अरे, चम्मच हैज कम। बबीवास को टेस्ट करा, बबीवास आज आप छा गए, मैं तो पूछकर भी तो छा जाऊंगा। ये होता है दही। माय गॉड, ये क्या है? स्मूथ है बेटा, की अपना फेमस है बेटा, की जो तो मिष्टी दही मतलब बहुत स्वीट, कभी नहीं होता मीठा, बिल्कुल परफेक्ट टेक्सचर। ओह माय गॉड, तो बस आयो, दो दिन तो पेलेंगे। अरे क्या पेलेंगे, मुझे आ रही है सॉलिड नींद, सोना नहीं है। आई नो, इसलिए तो वो कॉफी ली थी, एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग कॉफी। आई गॉट दैट कॉफी फॉर हेल्पिंग मी विद द स्लीप आई वाज फीलिंग, एंड देन राज फेड मी सो मच मिष्टी दही दैट अब मुझे नींद आ रही है। The coffee has been defeated. Anyways, that coffee didn't do much. Impulse laya na apan. Yeah. I'll make you a nice impulse. ITC me ko book karna tha, itna khubsurat tha, tune karne nahi diya. Akele aake reh jayenge. Amit ki baat follow nahi karna chahiye. I wanted to book ITC Maratha. I told Reet also, prices were good. It looked so magnificent. You all just saw that building and literally was like a monument. But he told me not to book because all the pandals are this side. So we booked Hyatt Centric Baliganj, which is इन बालीगंज, सो वहाँ पर ज्यादा पंडाल्स है। आई गेस वी कम फॉर ट्राम ट्रक्स। ओह, आई सैट इन अ ट्राम। आई वाज अबाउट टू आस्क दैट ओनली। आई न्यू। आई वाज अबाउट टू आस्क। द थिंग इज आई हैव ट्रैवल्ड ऑल ऑफ इंडिया व्हेन आई वाज अ किड, सो आई हैव डन ऑल दिस। इट्स जस्ट अ रिपीट एक्सेप्ट फॉर नॉर्थ ईस्ट, शिजरान, ऑलमोस्ट ऑल नॉर्थ ईस्ट, जो भी इजीली एक्सेसिबल। जब हम छोटे थे ना तो नॉर्थ ईस्ट इजीली एक्सेसिबल। हां, सच्ची में फ्लाइट नहीं थी जब हम छोटे थे। हां, डायरेक्ट फ्लाइट्स नहीं थी। हां, तो मम्मी पापा घुमाने लेके जाते थे, तब तक जितना एक्सेसिबिलिटी था उन लोग ने हमको सब घुमाया। आई हैव अ रिजर्वेशन इन द नेम ऑफ सारा। गाइज, फाइनली हमको रूम मिल गया है, बहुत मिन्नतें करने के बाद। दिस इज द रूम, इट हैज अ बेड, इट हैज सम सॉर्ट ऑफ अ व्यू विच वी आर नॉट वेटिंग फॉर। बहुत भूख लगी थी, KFC से चिकन मंगा लिया, और
क्या क्या इट्स आल्सो एज हावड़ा बीच इतने बुरे जोक्स अभी से मत मार यार थोड़ा रुक ना व्लॉग में आई नो व्हाट डू यू मीन आई नो बट इट्स अ कैरिकेचर एंड देयर इज दिस बाथरूम दे जस्ट टुक वेरी लॉन्ग फॉर द चेक इन एंड इट्स ऑलरेडी 3:30 हम 3 बजे 3:40 3 o'clock वी हैव कम 40 मिनट्स दे मेड अस वेट फॉर दिस रूम और अब मुझे नहाना है फटाफट तैयार होना है दुर्गा पूजा के लिए क्योंकि पंडाल में भीड़ हो जाएगी वैसे भी भीड़ होगी ही तो नहाते जाते हैं और फिर मुझे साड़ी ड्रेप करनी है अकेले तो शेरिन विल हेल्प मी ऑन वीडियो कॉल गॉड सेव मी शेरिन हॉरिजॉन्टल में मेरे को साड़ी ड्रेप करवा दे प्लीज फटाफट ब्लाउज पहन लो पर ब्लाउज पहना है ना देख कांट यू सी ब्लाउज पहना नहीं लग रहा राज अमित और रीत मिलके मेरे ब्लाउज का गली डोरी बांध सके द अमाउंट ऑफ मेनी टिक्स टू टाइम रीत ट्राइड डिड नॉट देख स्लीव्स गिरनी नहीं चाहिए ऐसा बांध व्हाट डू यू थॉट व्हिच एयरपोर्ट आई हैव गॉन परफेक्ट थैंक यू अमित विंस द रेस भाई देख ये सीधा है ऐसे ही घूमेगा ना नहीं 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 इधर से जाएगा उल्टा करके भाई राइट ये साइड से आएगा इधर हाँ, ऐसा ऐसा हाँ सर उल्टा किया अपन पूरा इधर से शुरू कर साड़ी का डायरेक्शन उल्टा हो गया अपना चल छोड़ इसको नीचे जमीन पे था छोड़ो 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 ये पर्दा नहीं है जैसे तू वो कर रहा है पर्दा अमित पहले नीचे का देखो पूरा टेढ़ा आ रही है Reed, you need to try at least learn. अच्छे से टकिन करा। हाँ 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 मैं तीन लौंडे बाजू में। बट मेरी साड़ी खुलनी नहीं चाहिए। पीछे से घुमाओ और आगे से लो और पल्लू इधर छोड़ो हाँ। फिर मैंने रोलर के उधर गैर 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 देखो शेरिन यू वेंट अवे शेरिन वापस आ शेरिन जबा देख साड़ी लगी है उधर किधर गई बट मिल गई मेरी हो गई ओके अंदर अंदर डालो इसको One eternity later. Yay! हाँ बस अब जब घूंघट हम अमित घूंघट तब जगह पिन कर पिन माता जी के पैर में बाल हो गए राज आप रेडी यस हम सब अभी रेडी है दुर्गा पूजा इन कोलकाता के लिए मुश्किल से मेरी साड़ी कुछ ड्रेप हुई है और इतना लंबा पल्लू छूटा है यस अभी बहुत लड़कों ने कोशिश कर ली अब मुझे तो बिल्कुल भी नहीं आता तो अब क्या ही कर सकते चले बॉयज लुकिंग फाइन मैंने ऐसे रोजेस भी लगाए अपने लाल बाल में सफेद गुलाब अरे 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 मुहावरे अरे ओहो ओहो कहाँ जाना है बंद कर देते राज उधर ही रह गया ये क्या हुआ ये क्या हुआ क्रॉसिंग कर रहा है ना अच्छा क्रॉसिंग बिटवीन द पंडाल के लिए लगा ये मेन रोड है मेरे को लगा राज गया अभी फाइनल वो पंडाल ही बंद हो रहा है दो पंडाल दिख जाएगा एक उधर है फर्स्ट पंडाल इन कोलकाता राज उधर ही रह गया है चलो ये तो एकदम शिबुया क्रॉसिंग वाइब्स है गाइस एकदम मैक्स फ्लाईओवर के नीचे से भी क्रॉसिंग फॉर द पंडाल सिक्योरिटी देखो क्रेजी सिक्योरिटी बैठा है इधर पूरा शिबुया क्रॉसिंग को खाली फुकट बिजी है सो तेरे को बच्चे लोग के सारे खिलौने लेने के ओ माई गॉड आई एम ट्रैवलिंग विद किड्स क्या क्या ले रहे हैं इन लोग ओ इन लोग ने पंडाल के लिए बनाया है ये तो जगन्नाथ स्टार्ट हो रहा है ये देखना दिस इज अ वेरी नॉर्मल अब दिखेगा तो ये लोग दुर्गा पूजा के बाद इसको डिसॉल्व कर देंगे ओ आज दिन बस माँ के लिए सब कुछ
इतना बड़ा पंडाल. दिस इज नथिंग. अभी इसको इधर इधर हो रहा है. इट्स मेड ऑफ बम्बू, ओनली बम्बू. ये बड़ा कुछ भी बड़ा नहीं है, दिखेगा. सो दे मेड अ फुल जगन्नाथ टेम्पल. हो माय गॉड. बच्चे लोग बट कोलकाता हैज देयर ओल्ड वर्ल्ड चार्म व्हिच आई लव द कल्चर एंड द स्वीट्स. सेवरी फूड के लिए आई लव मुंबई ओनली. तुझे पानी पूरी पसंद है कैसे? मीठा चटनी वगैरह हमको नहीं मजा आता. तो आई थिंक इट्स इन व्हाट यू आर बोर्न इनटू. बहुत ह्यूमिडिटी है कोलकाता में इन जनरल. आज बहुत ह्यूमिडिटी है. I'm also so impressed by the amount of and the size of the sponsors that are there at every pandal. Like abhi Royal Enfield khadi thi ek pandal ke bahar. Maybelline, Mia bhai Tanishq. Yeah, Tanishq. Ek baar jewelry brand samajhte but Royal Enfield makeup bhi samajhte. Big time baba. It's the biggest celebration here. The biggest gathering happens here. So sabse acha advertisement yahi pe ho sakta hai kyunki sab log sab jagah se aayenge. टैटू शॉप भी बैठा दिया है इधर. मेरे को चाहिए एक्चुअली एक. तुम मेरे लिए बर्तन जीत के लाओगे? टोटल आया उतना. कितने होते हैं? 8 या 5 होते हैं ना? 6 होते हैं. अगर टोटल उतना आया तो वो नंबर जीतना होगा. चलो 70 नहीं है, 18 पे था. 18 पे था, 12 पे था यार. सुन सारा एक एक करके फिर सब मत कर. दो ज्यादा नंबर्स यू सी. हां नहीं ट्राई वही कर. 6 कर. 6 एक ही बार में आ गया तो कम होना चाहिए. टोटल होगा 4. One hour later. This is Ampanna and this is Nolen Gore something soda types, but it's Gondoraj. Gondoraj. Wait, say Gondoraj. It's a kind of lemon. Gondoraj. I broke it down to you, know? Kya kya hota uska matlab? How's it? So it's, you know how mummy ghar mein banati good nimbu ka sharbat. Good nimbu ka sharbat hai ye. I love ye Eid pe bahut banta hai. Ramzan mein mummy bahut banati hai. Oh, Gondoraj ka itna acha smell. Gondoraj ka gondo. Ye le. Kitna time ho gaya yaar maine. This is really good. Yeah. I regret ordering this. I told you the coffee place lag nahi rahi hai wo coffee mangane ke liye. Impulse lae aur apun bahar se coffee piye ja rahe. I know. You haven't slept, no, in a lot of nights. Today we are going to south. We are in south part of Kolkata. So this is known for all the pandals. And in northern part, known for lighting and pandals. Kal jayenge hum north Kolkata. This is known for that. It's called Boneri Puja. Jinka puja kuch 200, 250, 300 साल पुराना पूजा है जिनका घर की फैमिली वाला पूजा. तो हम कैसे किसी और की फैमिली की पूजा में जाएं? नहीं, दैट इज ओपन टू ऑल. दुर्गा माँ इज ओपन फॉर ऑल. आप कभी भी आओ दर्शन करने. एंड कल दिखेगा हमको नॉर्थ कलकत्ता जो स्ट्रीट्स होते हैं पीले लाइट रात को जो थोड़ा डिम लाइट होते हैं स्ट्रीट्स. अरे ये अच्छा और गंगा किनारे उधर गंगा है. Tomorrow I will wear the authentic Bengali sari that Amit has given me. He told me to wear it tomorrow. So I will wear it tomorrow. Har ek din ka ek vlog banega guys. Bahut Amit to bahut ghumane ke jaise hi usne aaj subah se bahut planning full on kar liya hai. Main to aadha neend mein plan kar le bhai. Idhar udhar jana hai, chalo ready ho jao cardio karne ke liye. Food tour doesn't end guys. The food tour doesn't end. Last restaurant and new restaurant.
मुच्छी दोई खाने आए अभी मिठाई. बंगाल इज फेमस फॉर इट्स मिठाई. वो कलाकंद. आई हैव हर्ड अ लॉट अबाउट कलाकंद. मलाई पुरी. A little later. The sponsors you have for Durga Puja line se displays hai. Crazy. ये पंडाल का नाम क्या है? त्रिधारा सम्मेलन. इधर बहुत ज्यादा रश है. बहुत ही. अमित बोल रहा है रेगुलर से कम है बट मेरे हिसाब से तो बहुत बहुत लोग हैं. पंडाल इज देयर. पीपल आर कैरिंग ये पंखा. बच्चे लोग को ऊपर चढ़ा दिया है. एंड आई एम अ स्वेटी बेटी नाउ. हर जगह से पसीना. हम तो मुंह धो के आए ना. वो पोछना भूल गया इसलिए पानी. लाइन चलो लाइन आगे बढ़ रही है. पंडाल तो एक से एक. फाइनली वी हैव कम रियली रियली क्लोज. फर्स्ट पीली टैक्सी. दिस इज द लास्ट पंडाल ऑफ द डे एंड इट हैज बीन एन इनसेन लाइन. पीछे आप लोग देख सकते हैं हमने कहाँ से शुरू किया था और अब तक वी आर स्टिल इन बिटवीन. अभी मैंने एट दिस पॉइंट मेरा वो हटा दिया है. नेक का मुझे बहुत इरिटेट हो रहा था. मुझे गले में बिल्कुल पसंद नहीं कुछ भी पहनना. हमारे तीनों जन मुझे हवा किए जा रहे बारी बारी. व्हाट अ क्रेजी ऑप्टिकल इल्यूजन. जस्ट लुक एट दैट. जापान में आई डिडंट बाय दिस बट टुडे आई हैड टू बाय दिस. आई बॉट अ स्ट्रॉबेरी फैन एंड गॉश डू वी नीड इट. अभी हम डिनर के लिए जा रहे हैं. हमारे लास्ट पंडाल वाज दैट इज रियली ब्यूटीफुल. हम वापस फर्स्ट पंडाल पे आ गए डिनर के लिए. आपको पंखा नहीं खाना चाहिए. ह्यूमिडिटी बहुत है कोलकाता में. फर्स्ट डे इन कोलकाता. फर्स्ट प्रॉपर मील. डिनर हम यहाँ ले रहे हैं. कांट रियली स्पेल दिस प्लेस. अमित करेगा आप लोग के लिए स्पेल. व्हाट्स द नेम. आई कुडंट स्पीक. व्हाट. भोजोहोरी मन्ना. हिलसा मच्छी. ओ दही एंड मच्छी रीत. दोनों ही तुमसे नहीं होएगा. लेकिन पका हुआ है. So I can have it. तुम खाओगे मच्छी का छोड़. क्यों मच्छी नहीं खाना है आज. मन नहीं है आज. हाँ हाँ जो खाना है खाओ बाबा. जो जब भी मन चाहे. चावल बैंगन फ्राई दाल मटन पुलाव हिलसा काटला चटनी रबड़ी. डन. लेट्स बिगिन. वी हैव ऑथेंटिक कोलकाता थाली हैपनिंग योर दुर्गा पूजा स्पेशल. दाल. व्हाट इज दिस दाल. चने का दाल. मूंग चना दाल. मटन. मटन लुक्स गुड. गाइस आई एम सो सरप्राइज्ड कि इतना पसीना आने के बाद भी मेरा मेकअप टिका हुआ है. लाइक ऑल द बॉयज आल्सो वर लाइक मेकअप बिल्कुल नहीं हिला है. आई विल टेल यू व्हाट आई अप्लाइड. शाइनिंग वो पसीना है बट इट्स स्टिल देयर. मेरा भी निकला नहीं. तेरा क्या है. मैंने सब उतार दी हुआ मेरे गहने. मेरे को भूख लगी. ये फोटोग्राफ ब्लॉगर मैं हूँ बट खाना फैशन मैं तुम्हारी नहीं. Alright guys, I'm gonna end this vlog right here. I look like a train wreck, but we had the
best time yesterday. What a good decision to make this impulsive planner come to Kolkata. It's a different vibe here, okay, during Durga Puja. It's a totally different city. I've been to Kolkata before, but it's nothing like what I've witnessed yesterday. Of course, there is a lot of crowd, a lot of people are on the roads. Everyone's moving from pandal to pandal to crossing wagera karne ke liye. I love how the police is so involved. The amount of security on the roads is crazy. Matlab bahut suvidha kar rakhi hai for crossing and everything. So it's not a mad mess. And pandals also keep moving. So they don't let anybody stop for very long. Every crowd is constantly moving. So I think I really like that because it's a well-managed crowd. Itna zyada crowd ke liye they have just the right amount of security also everywhere. So it's not chaotic, you know. Even if I always for some reason thought ke main akeli jaungi to main thodi intimidate ho jaungi itne crowd se. But honestly, even if I would have come alone, I would have managed because the crowd is very well managed by the security and everything. So if you want to experience Kolkata Durga Puja and you want to come alone, you don't have company, I think you'll have a great time nonetheless. But yeah, definitely take the recommendation of the restaurant jo hum log kal gaye. Main sare pandal ke naam bhi dal dungi upar because Amit has knowledge about all these pandals. He's gone like every year he comes chutti leke and he comes here. Isliye hum hamesha navratri ka shoot jaldi karte the because Amit Durga Puja ke liye Kolkata hamesha hi jayega. And today for the first time I could also come and experience. I'm actually enjoying all the festival series even with the content so much more this year because I'm getting to live all the festivals differently. So truly a different experience. I hope you enjoyed this video. Ye khali part 1 tha. Yesterday we just explored few of the pandals in south part of Kolkata. Aaj hum north part of Kolkata jayenge and wahan pe Amit said there's a lot more heritage and jo 200-300 saal purani pandals hote hain wahan ki matlab aartis humko aaj dekhne milegi. So it's going to be very unique, very different experience altogether. I will meet you in the next episode. I hope you all enjoyed this vlog. If you didn't, give it a big thumbs up and stay tuned for the next one. Mujhe ye bhi bolna hai ki kal raat jo hum restaurant gaye the wo recommendation bhi aap zarur lena. It's a small restaurant but so delicious. The food was so delicious because I have come to Kolkata before and I went to a different restaurant which was more commercialized but known for Bengali food. But isme matlab ekdam hi-fi type ki commercialized place thi aur abhi main Larissa ke sath aayi thi. Hum tourists the to tourists ko zyada knowledge nahi hota hai to jo bhi humko dikha online Bengali cuisine ke liye we went there. So I didn't enjoy the food that much and I just came down to the realization ki mujhe Bengali khana hi nahi acha lagta. But kal raat ka khana mujhe bahut zyada acha laga. So I think it has to be cooked very authentically for me to enjoy it because they use different oils, they use different masalas and if it's not properly done, as a Mumbaikar who likes so much spice in her food, I probably thought I wouldn't enjoy it. But kal raat ka khana I loved everything except the prawn curry. I loved everything. The prawn curry was just not right up my sleeve. Like mera palate itna doodh wali curry le nahi sakta, wo nariyal ke doodh se banti hai. And even though I'm South Indian, I know I like my nariyal ka doodh, but pata nahi something in that prawn curry I was not enjoying. Baki sab kuch I loved. The mutton curry, the fish curries, there were two fish curries, there was sweet to bhai idhar ke sweet mein maza aa gayi. So definitely take all the recommendations for the mithai ka dukaan and the restaurants also because Amit knows best. He's the best tour guide honestly. Of course, I hope you all enjoyed this video. There's going to be so much more coming in this Kolkata series during Durga Puja. I hope you all stay tuned for that. If you did, don't forget a big thumbs up. For today's video, Sasko Shaw goes to user JK5002. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be part of next year's Sasko Shaw, you know what to do. Hit the subscribe button, bell icon right next to it, and also leave a comment down below saying hashtag Sarah Squad and join for my next video, Sarah Squad Shaw. I will see you guys very soon in another video. Bye guys, love you. Mwah.